हेलो गाइस, मेरे पास एक और एप्सन V39 का स्कैनर है। इसमें भी एक और डिफरेंट इशू आ रहा है, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मैं इसमें केबल कनेक्ट करता हूँ। ओके, इस स्कैनर में यहाँ डिटेक्शन आ गया है, बट स्कैनर में कोई मूवमेंट नहीं है और ये लाइट ब्लिंक करता रहता है। ओके, इसका मोटर मूव नहीं कर रहा है। दैट मीन्स हमारा लॉजिक कार्ड ठीक है। ये देखिए, यहाँ पे मैं ओपन भी करता हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा, लेकिन ये एरर दे जाएगा। ए प्रॉब्लम प्रिवेंटेड द डॉक्यूमेंट फ्रॉम बीइंग स्कैन। ओके, ये ट्राई एंड ट्रबल शूटिंग इंफॉर्मेशन केम विद द स्कैनर। ओके, तो चलिए देखते हैं इसको कैसे रिजॉल्व करते हैं और कैसे इजीली आप डायग्नोज कर पाओगे। ओके, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ओके, और ये आप TRC ट्रेनिंग और हार्डवेयर सॉफ्टवेयर कोई भी ट्रेनिंग आप चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारे चैनल के साथ बने रहो। ओके, और कमेंट करके बताओ कि किस पे वीडियो आपको चाहिए, किस में इशू आ रहा है, तो आपको मैं लाइव वीडियो प्रैक्टिकल के साथ अपलोड करके प्रोवाइड करूँगा। ओके, आपके डिमांड पे, जिससे आप इजीली आप प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सको, डायग्नोस करके, और कॉल क्लोज कर सको और भी सारी चीज़ें कर सको। ओके, तो ये भी यहाँ पे इसका स्मार्ट ऑर्गेनाइज सॉफ्टवेयर है, तो मैं इस पर भी एरर दे रहा है, कैन नॉट कम्युनिकेट विद द स्कैनर। ओके, चलते हैं देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसका पेज खोल लिया, स्ट्रिप हटा लिया है, क्योंकि मुझे पता है प्रॉब्लम तो इसके अंदर ही। ओके, तो ये हमारा लॉजिक कार्ड है, इसका ये CCD स्कैनिंग केबल है। ओके, और जो ये पतली सी केबल आ रही है, ये हमारा मोटर को ड्राइव कराता है। ओके, और ये जो जा रही है केबल, ये है हमारा कंट्रोल पैनल का। ठीक है, और जो होम पोजीशन सेंसर लगा होता है। ओके, तो पावर को डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ और इसको मैं हटाता हूँ। ठीक है, इससे होम पोजीशन डिटेक्ट होता है इससे भी। ओके, तो देखिए, इसे ग्लास को ऐसे खींचना है, बाहर आ जाएगा। और तो इसमें हमें क्या करना है, क्योंकि मेरे पास एक केबल है, देखिए ये आप LID 110 या 100 120 कुछ भी आपको मिलता है तो वहाँ से आप निकाल सकते हो, उसका भी सेम होता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे सेम होता है। देखिए, ये केबल लगा हुआ है ऐसे, ठीक है, और इसके साइड से ऐसे लगा होता है। ओके, ये निकाल सकते हो आप, ये लगा हुआ है, ये आपको दिख नहीं रहा तो मैं लाइट जला के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये लगा हुआ है केबल। ओके, ये आपको कोई पास फॉल्टी है तो उससे भी निकाल सकते हो, या कोई HP 200 स्कैनर का केबल भी काट के आप बना सकते हो, ऐसे लेके कस्टम आप डिमांड करके बना सकते हो। ऐसे केबल आती है, ठीक है, उसको सीजर से कट करके बना सकते हो। ओके, ऐसे निकाल के नाप के आप सीजर से कट करके तीन ट्रैक का होता है, तो आप नहीं चार ट्रैक का होता है, तो बना सकते हो। तो चलिए देखते हैं। तो मैं इस केबल को यहाँ से जस्ट ऐसे स्कैनर को निकालता हूँ। ओके, और यहाँ से डिस्कनेक्ट करता हूँ। देख सकते हो मैं एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन एक हाथ से आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं ऐसे इसको डिस्कनेक्ट कर दिया। ठीक है, और यहाँ पे एक बार खोल लेते हैं। क्योंकि इसमें लाइट बल्ब जल नहीं रहा था, तो अभी मैं लगा के दिखाता हूँ कि लाइट बल्ब बिल्कुल जलेगा, 100% रिजॉल्व हो जाएगा इसको केबल चेंज करने से। अब अगर स्कैनर डिटेक्ट होता है तो ओके, तो एक बार मैं केबल लगा लेता हूँ, केबल ऐसे सेम रखता हूँ और ये एक्सटर्नल केबल लगा के वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। ओके, तो देखिए केबल मैंने डिस्कनेक्ट करके मैंने हटा लिया, ये वाला ये एक्सटर्नल लगा लिया है जो मेरे पास एक पड़ा हुआ था। ठीक है, तो मैं जस्ट टेस्टिंग पर्पज़ के लिए आपको दिखा रहा हूँ कि ये मूवमेंट करता है या नहीं करता। ठीक है, तो मैंने इसको लगा लिया और वापस से केबल को कनेक्ट करते हैं, रेड वाली, और देखिए इसी में लगा हुआ है। ठीक है, तो कनेक्ट करने के बाद और देखिए यहाँ पे ओके करता हूँ। ठीक है, ओके करने के साथ ही देखिए हमारा स्कैनर चल चुका है। ठीक है, ये आवाज़ आ गई इससे, क्योंकि ये स्टक हो गया था यहाँ पे।
तो फिर वो थोड़ा सा एक स्टेप बैक हमें इसे रखते हैं, ओके, और केबल को डिस्कनेक्ट करते हैं, ओके, करके वापस लगाते हैं। देखते हैं, ये देखिए स्कैनर चल गया और यहाँ पे आके बल्ब ग्लो करेगा ज़रूर। ये देखिए ग्लो कर गया, देखिए, ठीक है, स्कैनर बल्ब ग्लो कर रहा था, देखिए ये अटक रहा है यहाँ पे, ये देखिए इसीलिए आवाज़ कर रहा है। तो मैं इसी रिजॉल्व हो जाएगी क्योंकि ग्लास की हाइट को ये लोग डाउन कर दे रहा है, तो ग्लास लगाने के बाद ये इशू नहीं आएगा, ठीक है। देखिए आवाज़ तो कर रहा है ये, देखिए बल्ब भी जल रहा है और मूव भी कर रहा है, तो इट मीन्स हमारा केबल है 100% केबल ख़राब है। तो आप केबल रिप्लेस कर लें, क्योंकि इसीलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप साइट पे हो, कहीं भी जा रहे हो, तो आप या कहीं दूर लोकेशन, रिमोट लोकेशन पे हो, तो वहाँ से आप भेजोगे, फिर उसका कॉस्ट लगेगा आने जाने में, ट्रांजैक्शन में, या तो डैमेज भी हो सकता है, टूट जाएगा। तो आप वहाँ पे डिमांड करके ये केबल आती है हमारे पास, ये HP हम लोग मंगाते हैं, HP 200 का केबल है, या LID 110 जो कैनन की केबल आती है इस प्रकार की, ऐसे भी आप लेकर यूज़ कर सकते हो। इसका भी, इसको सीजर से कट करके, तो सीजर ऐसे है, कट करके आप बना सकते हो इसको नाप के, ठीक है, इसी के हिसाब से। तो ओके, या कोई और कस्टम केबल भी ले सकते हो, या इसका भी आता है मार्केट में, तो आप इसे लगा सकते हो, ठीक है। तो ऐसे रिपेयर हो जाएगा। ये मैं चला के आपको पैक करके पूरा दिखाऊंगा, ये पैक करने के बाद ये चल रहा है नहीं चल रहा, क्योंकि अभी मैं इसे हटाता हूँ पुराना वाला केबल जो फॉल्टी है, उसके बाद ये प्रॉपर इंस्टॉल करके फिर आपको मैं दिखाता हूँ कि ये प्रॉपर स्टक नहीं होगा, आवाज़ नहीं करेगा, अटकेगा नहीं। अगर कभी कभार भी अटकता है तो यहाँ पे आप ऑयलिंग कर लेना सिलिकॉन ऑयल के थ्रू, या ग्रीस हो, सिलिकॉन ग्रीस इस टाइप से, तो आप यूज़ कर लेना। हाईटेक का ये होता है ओरिजिनल, ये करीब 100 रुपये का ही आता है मार्केट में, या हमें तो ये 50 रुपये का ही मिल जाता है, या 70 रुपये का भी मिल जाता है, डिपेंड करता है कि वो स्टॉक किसके पास है उस टाइम, जहाँ से मंगाते हैं, ठीक है। तो ऐसा ले लो आप, ये फ्यूजर में भी काम आता है। और ये देखिए हाईटेक हीट सिंक, ओके, ये 200 डिग्री सेल्सियस तक काम करता है, हीट तक, तो आप इसे ले सकते हैं। ये दिल्ली में मैन्युफैक्चर्ड है प्रॉपर। तो मैं इसको थोड़ा सा केबल लगा के वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। आपका वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, इंजीनियर के साथ, जो भी हैं फील्ड इंजीनियरों के, तो उसे उनका नॉलेज प्रॉपर सही इम्प्रूव होगा, क्योंकि मैं तो प्रॉपर आसान शब्दों में बना रहा हूँ वीडियो, जो मेरा लैंग्वेज है, ओके। तो प्लीज़ वेट कीजिए। तो देखिए मैंने इसको लगा लिया है, केबल बदल लिया है, ठीक है। देखिए टेप वगैरह लगा के यहाँ पे सेट कर लिया, ठीक है। अब इसको रखते हैं और वापस केबल को लगाते हैं, ठीक है। देखिए मूवमेंट कर रहा है और ये कंपोजिशन डिटेक्ट कर रहा है, देखिए, ओके, सेट हो गया और वापस आएगा, कैलकुलेट कर रहा है। और वापस हम सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं, देखिए, और यहाँ पे देखिए कमांड दिया और केबल लगी हुई है, और देखिए स्कैन कर रहा है, कोई स्टक कहीं भी नहीं हो रहा है, ठीक है। और वापस होम पोजीशन पे आ रहा है, वापस देखिए यहाँ से ये आ रहा है और स्कैन कर रहा है, और लाइट भी ग्लो कर रहा है, स्कैनर बल्ब भी वार्मिंग करके जल रहा है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे भी आ चुका है, अभी लास्ट फिनिशिंग कर रहा है, वापस आएगा और यहाँ पे ये देखिए प्रोसेस कर रहा है, वो आपको दिखा देगा। तो देखिए सबसे नीचे आया होगा, ये देखिए क्लियरली स्कैन किया, कोई दिक्कत नहीं है। जो कि मैंने ये लाइट ये ओपन इसका कवर ओपन कर दिया था, इस वजह से भी ऐसे स्कैन कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे आप रिपेयर कर सकते हो, इजीली क्लोज कर सकते हो, डायग्नोज कर सकते हो और कॉन्फिडेंटली रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। और ये कॉल नंबर देखिए, ये था T1592 ओके।